नमस्कार, जय हिंद। मैं शितेंद्र वर्मा, 2008 बैच आईआरएस आप सभी का स्वागत करता हूं। इस वक्त मैं हरियाणा में जॉइंट कमिश्नर जीएसटी के पद पर कार्यरत हूं। इंटरव्यू इस प्रतियोगी परीक्षा का आखिरी पड़ाव है और मैं कहूँगा सबसे इंटरेस्टिंग और शायद सबसे मुश्किल भी है। अभी तक जब आप प्री या मेंस दे रहे होते हैं तो आप हैं, आपका क्वेश्चन पेपर, आपकी आंसर शीट। आपकी आंसर शीट किसने चेक करी आपको नहीं पता। इंटरव्यू में पहली बार होता है जब फेस टू फेस बैठकर कोई आपको जज कर रहा होता है। और आपको सभी को पता है कि यूपीएससी भवन दिल्ली में इसके इंटरव्यू होते हैं। तो मैं अपना एक्सपीरियंस आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं कुछ आपको टिप्स देना चाहूँगा कि इस इंटरव्यू तक अगर आप पहुँचते हैं तो उसकी तैयारी में मेरे अनुसार क्या करना चाहिए। जब आप अपने मेंस का एग्ज़ाम दे लेते हैं, आप मेंस में फॉर्म भरते हैं जहाँ पर बहुत ही डिटेल में आपसे इंफॉर्मेशन मांगी जाती है, आपकी स्कूलिंग के बारे में, आपकी हॉबीज़ के बारे में, कौन सी किताबें आपको पसंद हैं, कौन सी नहीं। ये फॉर्म भरते वक्त आपको बहुत विशेष ध्यान रखना है क्योंकि आपका इंटरव्यू इसी इंफॉर्मेशन से काफ़ी हद तक डिराइव किया जाता है। जैसे कि मैंने जब अपना ये फॉर्म फिल कर रहा था तो मैंने लिखा कि अपनी हॉबीज़ में कि आई लाइक वॉचिंग मूवीज़ स्पेशली बेस्ड ऑन हिस्टोरिकल प्लॉट्स, सूफ़ी म्यूज़िक। ये मुझे याद है मैंने हॉबी में लिखा था। और जब मेरा इंटरव्यू हुआ, मेरी स्कूलिंग लखनऊ के सिटी मॉन्टेसरी स्कूल से हुई है, मुझसे पहला सवाल पूछा गया, मॉन्टेसरी सिस्टम ऑफ एजुकेशन क्या होता है। आपने स्कूलिंग जिस स्कूल से करी है, अगर मैं मान लीजिए ये चीज़ मुझे पता थी, अगर मैं नहीं बता पाता तो आपका पहला इंप्रेशन ही ख़राब हो जाता है कि आपको इस सिस्टम के बारे में नहीं पता जहाँ पर आपकी स्कूलिंग हुई है। सूफ़ी म्यूज़िक के बारे में मुझसे पूछा गया कि कौन कौन से भारत में ऐसे सूफ़ी संत रहे हैं जिनके गायन, तो बुल्ले शाह की बात निकल कर आई और भी तमाम सूफ़ी संत के बारे में बात हुई। हिस्टोरिकल मूवीज़ पे काफ़ी लंबी चर्चा हुई। मुझे याद है एक जो मेरे पैनल मेंबर थे, उन्होंने मुझसे पूछा डायरेक्टर कि आपको ध्यान है एक मूवी है जिसमें कि शशि कपूर ने रोल प्ले किया है और 8057 के बैकग्राउंड बनी थी। मैंने कहा हाँ, जुनून मूवी थी, इसमें ये ऐसे हुआ। तो आइडिया मेरा ये बताने का ये है कि आपको अपने बारे में इन डेप्थ स्टडी करनी है क्योंकि इंटरव्यू, याद रहे कि आपके ज्ञान का टेस्ट नहीं है, आपका ज्ञान प्री और मीन्स में वो देख चुके हैं। आपका सोचने का तरीका, आपकी पर्सनैलिटी का टेस्ट है। और इंटरव्यू के लिए जैसे मैंने कहा कि आप अपने बारे में पूरी स्टडी करिए। अपनी हॉबीज़ के बारे में मैं सच कहूँ, आप मास्टरी होनी चाहिए। कई बार क्या होता है कि हम एक कैजुअल सा फॉर्म में फिल कर देते हैं, माई हॉबी क्रिकेट। आप अगर ऐसा कुछ लिख रहे हैं तो अब याद रखिए, आप सवाल पूछने के लिए उनको एक बहुत बड़ी फील्ड दे रहे हैं। आप टू द पॉइंट चीज़ें लिखिए। अगर आप म्यूज़िक लिख रहे हैं, आप स्पेसिफाई करिए, कार्नेटिक म्यूज़िक, गज़ल्स, सूफ़ी म्यूज़िक। तो क्वेश्चन अगर वो आपसे पुटअप करेंगे, वो उस स्फेयर में करेंगे क्योंकि मान के चलेंगे आपका ज्ञान इसी फील्ड में होगा। उसके अलावा आप कुछ पूछते हैं तो आप मना भी कर सकते हैं कि सॉरी सर, मुझे स्पेसिफिकली इस टाइप की म्यूज़िक में इंटरेस्ट था, उसके बारे में मुझे ज्ञान है, बाकी चीज़ों के बारे में तो उसको वहाँ पे कोई माइंड नहीं करता। पर अगर आप उनको एक ओपन फील्ड दे देंगे क्वेश्चन पूछने के लिए, उसके बाद अगर आप जवाब नहीं दे पाते हैं तो फिर ये नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है। दूसरा, जब आप तैयारी करें, जैसे मैंने कहा कि मैंने कोई फॉर्मल कोचिंग नहीं करी है, पर जब मेरा मेंस में भी सिलेक्शन हो गया और इंटरव्यू की बारी आई, तब तमाम इंस्टीट्यूट्स मॉक टेस्ट, ये मॉक इंटरव्यू टेस्ट कराते हैं। ऐसे मैंने, तब ये पहला मौका था जब प्रिपरेशन के दौरान मैं दिल्ली शहर आया था। यहाँ पर मैंने एक पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में 10 मॉक टेस्ट की एक सीरीज़ कंडक्ट कराई। इसका पर्पस सिर्फ ये होता है कि क्या मैं सहज हूँ जवाब देने के लिए, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि ये पहली बार होता है जब आप किसी से फेस टू फेस बात कर रहे हैं।
और कोई एक पर्सन नहीं होता है, एक पूरा पैनल बैठा होता है, अलग अलग फील्ड के लोग होते हैं। आपको नहीं पता है किस फील्ड के हैं, क्योंकि उनके आपको सिर्फ जो आपके पैनल के हेड होते हैं उनका नाम बताया जाता है, बाकी कौन सा मेंबर किस फील्ड से है आपको कोई ज्ञान नहीं होता। तो मेरा पर्पस ये मॉक इंटरव्यू लेने का सिर्फ ये था कि मैं सहज महसूस करूं जब मैं यूपीएससी में एंटर करूंगा। कि पहली बार गए, कई बार लोग ओवरवेल्म्ड हो जाते हैं, पता है पर समझ में नहीं आता क्या बोलें और क्या ना बोलें। जब आप 10-15 मॉक इंटरव्यू ले लेते हैं तो एटलीस्ट ये कॉन्फिडेंस का इशू नहीं रह जाता है। और कई बार मेरे साथ इंटरेस्टिंग ऐसा हुआ कि इन मॉक इंटरव्यूज़ में 4 या 5 सवाल एज इट इज़ मुझसे यूपीएससी में पूछे गए। तो उन सवालों के जवाब चूंकि मैं मॉक इंटरव्यू में ठीक से नहीं दे पाया था, तो घर पर आकर मैंने वापस उन सब्जेक्ट पे रिसर्च करी, उन टॉपिक्स पे रिसर्च करी, और जब चूंकि वही सवाल जब मुझसे वापस पूछे गए तो मैं ज़्यादा कॉन्फिडेंटली जवाब दे पाया। तो अगर आप एनरोलमेंट करा रहे हैं इस टाइप के किसी प्रोग्राम में, तो किसी अच्छे स्टैंडर्ड के इंस्टीट्यूट में ही कराएं, जहाँ पर बहुत सीरियसली आपके मॉक इंटरव्यू होते हों, पूरा का पूरा पैनल एज इट इज़ वही सिनेरियो क्रिएट किया जाता हो। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि याद रखें आप 1 साल 1.5 साल की प्रिपरेशन के बाद इस मुकाम पे पहुंचते हैं कि आप इंटरव्यू फेस कर रहे हैं, तो कोशिश यही होती है कि यहाँ से निराशा का मुंह ना देखना पड़े। जो भी जवाब दें पूरे कॉन्फिडेंस के साथ दें। अगर किसी चीज़ के बारे में कोई फैक्चुअल सवाल कर भी लिया गया है, आपको नहीं पता, गेस नहीं करें, आप एक्सेप्ट कर लें। पैनल मानता है कि हर चीज़ नहीं पता होगी, वो आपकी पर्सनैलिटी चेक कर रहे हैं वो, क्योंकि अगर आप गेस वर्क में जाएंगे तो उनको लगेगा कि वो सम हाउ आप किसी भी तरीके से इम्प्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं, भले ही उस चीज़ पे आपकी कमांड हो चाहे ना हो। और ये मान के चलते हैं एज एक ऑफिसर के लिए ये एक अच्छा ट्रेट नहीं है। तो जो भी बोलें विश्वास के साथ बोलें। मुझे याद है जब मैं यूपीएससी भवन मैंने एंटर किया, तो वहाँ पर सेंट्रल हॉल में हमें ले जाया गया। वहाँ पे 8 से 10 राउंड टेबल थी। आपको सेशन बताया जाता है कि आपका फोरनून सेशन में है या आफ्टरनून सेशन में है, और अंदर यूपीएससी में 6-7 पैनल होते हैं। हर पैनल का एक यूपीएससी मेंबर हेड होता है। उसमें पैनल में कभी कोई आईपीएस भी हो सकता है, कोई आईएफएस भी होते हैं, कोई यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स भी होते हैं, राइटर्स भी हो सकते हैं, कोई भी इस पैनल का हिस्सा हो सकता है। आपका जब नंबर आता है, आपका रोल नंबर कॉल होता है, उस मौके पर आपको बताया जाता है कि आपका इनके पैनल में इंटरव्यू पड़ेगा। उसके पहले तक आपको कुछ नहीं पता होता। फिर एक अर्दली आएगा, आपको लेकर जाता है वहाँ पर गेट तक। तो छोटी छोटी बातें ऑब्जर्व की जाती हैं। आपने जब एंटर किया तो आपके फेस पे एक्सप्रेशन क्या था, आपका टर्नआउट कैसा है, कपड़े अच्छे से प्रेस किए हुए साफ़ सुथरे हों। वो जरूरी नहीं आप नए कपड़े खरीदें, उल्टा मुझे किसी ने सलाह दी थी कि पुराने कपड़े पहनोगे, नए कपड़ों में आप असहज हो जाते हैं, कॉलर टाइट होती है, स्टिफ होती है, बैठोगे दिक्कत लगेगी। पुराने कपड़े पहनो, साफ़ सुथरे क्लीन नॉर्मल कपड़े। आप जब एंटर करते हैं तो आपने कैसे उनको पहली बार जब देखा तो आपके एक्सप्रेशन क्या थे, आपने उनको कैसे ग्रीट किया। आप खड़े होते हैं, जब तक आपसे कहा ना जाए आप बैठे नहीं। जो सवाल आपसे मेंबर कर रहा है आप उसी की तरफ देखकर जवाब दें। आपकी बॉडी लैंग्वेज बहुत मैटर करती है। टेबल पे हाथ ना रखें, हाथ स्ट्रेट पोजीशन में अपने दोनों पैरों के पास ऐसे रखें। पैर मत हिलाएं, ये नर्वसनेस की निशानी होती है। वो जज कर जाएंगे कि ये कैंडिडेट कॉन्फिडेंस नहीं है क्या कह रहा है, इसको इन डेप्थ ज्ञान नहीं है। तो बॉडी लैंग्वेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मुस्कुरा के जवाब दें, जो आता है बेस्ट पॉसिबल। देखिए आपके पास वही, मेरा इंटरव्यू बहुत लंबा चला था, लगभग 50 मिनट के आसपास। हर मेंबर ने मुझसे सवाल किए थे। मेरे इंटरव्यू में जो मेरे ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट्स पे उन पे भी चर्चा हुई, क्योंकि मैंने बीकॉम किया था। इकोनॉमिक्स पे, करंट जो कॉमर्स की कंडीशन चल रही है उसके ऊपर, गवर्नमेंट की इकोनॉमिक पॉलिसीज़ के ऊपर। तो बेसिकली आपकी स्कूलिंग, आपका ग्रेजुएशन में आपने क्या किया है, अगर पोस्ट ग्रेजुएशन है तो आपने क्या किया है, अगर आप ऑलरेडी किसी जॉब में हैं, इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, साइंटिस्ट हैं, आप उसको उस जॉब की इन डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए। क्योंकि मुझे लगता है कि शायद वो ये जज करना चाहते हैं कि पिछली अपनी जॉब में ये कैसा रहा होगा। दूसरी चीज़, यही सवाल बहुत पूछा जाता है कि अगर आप एक जॉब से दूसरी जॉब में, एक जॉब छोड़कर यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो उसकी वजह क्या है। तो इस तरह की चीज़ें आपसे रिलेटेड, आपके जीवन में जो रही हैं, आपकी स्कूलिंग, आपकी नौकरी,
आप किस शहर से आते हैं। मुझे ध्यान है कि मैं लखनऊ शहर से आता हूँ, तो लखनऊ पर काफ़ी कुछ पूछा गया, क्योंकि लखनऊ में आप देखेंगे कि बहुत सारे नेशनल लेवल इंस्टीट्यूट हैं, NBRI, CDRI, ये इंस्टीट्यूट कौन कौन क्या क्या काम करते हैं, इन तक से मुझसे सवाल पूछे गए। और जो पैनल बैठता है बहुत ही विद्वान और ज्ञानी लोग होते हैं, तो जो भी आप, इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ, जो भी जवाब दें पूरे विश्वास के साथ दें, कॉन्फिडेंस के साथ दें। अगर आपको नहीं आता है तो एक्सेप्ट कर लें कि इस चीज़ के बारे में आपको ज्ञान नहीं है, लेकिन ये एक आपका लास्ट चांस होता है, पूरी कोशिश करनी है, अपना बेस्ट एफर्ट देना है। बस मैं इंटरव्यू के बारे में आपसे ये कहना चाहूँगा।